देखो बच्चों, यहाँ तो देखो ट्रैक्टर की बच्चों एक ट्रॉली खड़ी है। और देखो बच्चों, यहाँ पर भी एक ट्रॉली खड़ी है। और देखो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। बच्चों देखो, यहाँ सभी ट्रॉलियाँ तो ये तो जंगल में खड़ी हुई है। लेकिन बच्चों, इनके ट्रैक्टर पता है कहाँ गए हैं? खेत की जुताई करने। सभी के सभी देखो जुताई करने चले गए। अरे लेकिन ये क्या? अरे बच्चों, यहाँ तो जॉन डियर ट्रैक्टर अभी भी खड़ा हुआ है। अरे तुम नहीं गए टिलर से जुताई करने के लिए खेत की? चलो बच्चों, हम इसको लेकर चलते हैं क्योंकि बारिश हुई है और जुताई करनी है खेत की। चलो चलो जॉन डियर ट्रैक्टर चलो। अरे वाह, ओ देखो, ये तो यहाँ आकर रुक गया। ओहो, यहाँ तो देखो ना, एक और ट्रैक्टर भी रुका हुआ है। और देखो, अरे वाह, एक और ट्रैक्टर ये भी रुका हुआ है बच्चों। और देखो, एक यहाँ पर भी रुका हुआ है ट्रैक्टर तो। और देखो एक यहाँ पर भी। बच्चों देखो, ट्रैक्टर तो यहाँ रुके हुए हैं सभी के सभी। अरे तुमने खेत की जुताई नहीं की क्या? कहाँ है टिलर? अरे वाह, देखो बच्चों, जुताई करने के लिए टिलर तो ये खड़ा हुआ। जुताई करेंगे इससे बच्चों। और देखो, एक और ट्रैक्टर का टिलर ये रहा, इससे भी जुताई करेंगे बच्चों खेत की। और देखो, एक टिलर यहाँ पर खड़ा है, इससे भी जुताई करेंगे बच्चों खेत की। और देखो, एक यहाँ पर है टिलर, इससे भी जुताई करेंगे। और देखो, एक यहाँ पर भी, इससे भी जुताई करेंगे। बच्चों, इन सभी टिलर से तो खेत की जुताई करेंगे क्योंकि बारिश हुई है ना। आ जाओ ट्रैक्टर, तुम्हारे पीछे जोड़ेंगे हम टिलर को और तुम जुताई करना खेत की। आ जाओ, यहीं पर खड़े हो जाओ। बच्चों देखो, ये टिलर है ना, इसको हम ट्रैक्टर के पीछे जोड़ेंगे। अरे वाह, और देखो, इससे तुम खेत की जुताई करना। चलो चलो जुताई करना स्टार्ट कर दो। अरे वाह, देखो बच्चों, वो ट्रैक्टर तो जुताई कर रहा है। बच्चों देखो, एक ये वाला ट्रैक्टर है। आ जाओ, तुम्हारे पीछे भी टिलर जोड़ेंगे। और देखो, तुम भी टिलर से जुताई करना। चलो बच्चों, टिलर जोड़ेंगे और चलो तुम जुताई करो टिलर सो जाओ लेके। अरे देखो बच्चों, वो भी जुताई करने गया। बहुत बढ़िया। चलो चलो ट्रैक्टर, आ जाओ, तुम्हारे पीछे भी जोड़ेंगे टिलर क्योंकि तुम भी जुताई करोगे ना खेत की। देखो इस वाले टिलर से। चलो बच्चों, इसको ना ट्रैक्टर के पीछे जोड़ेंगे। और देखो, ये भी जुताई करेगा टिलर से। जाओ जाओ, जल्दी से जुताई करो। अरे वाह, देखो जुताई करने चला गया बच्चों ट्रैक्टर। देखो, एक ये ट्रैक्टर है बच्चों और इसके पीछे भी टिलर जोड़ेंगे और ये भी जुताई करेगा। आ जाओ ट्रैक्टर, यहीं पर खड़े हो जाओ। देखो, तुम्हारे पीछे ये तुम्हारा टिलर जोड़ेंगे हम। चलो चलो टिलर जोड़ेंगे बच्चों। अरे वाह, ये जोड़ दिया। चलो इससे तुम जुताई करना। चलो जुताई करो तुम इससे। चलो चलो जाओ लेके। अरे बच्चों देखो, जुताई करते करते चला गया एक और ट्रैक्टर टिलर लेके। बच्चों, एक ये ट्रैक्टर है, देखो ना, ये भी जुताई करेगा। चलो चलो ट्रैक्टर, तुम्हारे पीछे भी तुम्हारा टिलर जोड़ेंगे। आ जाओ, यहाँ पर खड़े हो जाओ। बहुत बढ़िया। बच्चों, ये रहा ना इसका टिलर, इसको जोड़ेंगे पीछे इसके। अरे ये देखो, ये जोड़ दिया। चलो तुम भी जुताई करो खेत की क्योंकि बारिश हुई है खेत में। चलो जुताई करो तुम भी, जाओ जुताई करो। अरे वाह, देखो बच्चों, यहाँ से सभी ट्रैक्टर देखो जुताई करते करते चले गए बच्चों खेत की जुताई करने। बच्चों, आज की वीडियो में तो मज़ा ही आ गया। बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय बच्चों।